الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون لائق صد احترام صدر اجلاس معزز علماء کرام بزرگوں نوجوان بھائیوں اور پردہ نشین خواتین اسلام آج کی یہ جو بارونق مجلس ہے اس مجلس میں بہت ہی مختصر وقت میں مجھے آپ کے سامنے جس عنوان پہ اظہار خیال کرنا ہے وہ عنوان ہے منہج سلف۔ بھائیو منہج سلف کس کو کہتے ہیں؟ سلف صالحین کا طریقہ۔ سلف صالحین کس کو کہتے ہیں؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے صحابہ اور اس کے بعد نبی اور صحابہ کے طریقے پر چلنے والے تابعین، تبع تابعین، اور حتیٰ کہ آج کے دور میں نہیں قیامت تک آنے والے وہ تمام لوگ جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کے طریقے پہ چلتے ہوں، اپنے بعد میں آنے والوں کے لیے وہ سلف ہیں۔ منہج سلف کا مطلب ہمارے پاس سیدھے الفاظ میں یہ ہوتا ہے کہ جو دین اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم اور آپ کو دیا ہے، اس دین کو سمجھنے، اس دین پر عمل کرنے، اس دین کی دعوت و تبلیغ کو عام کرنے، اس دین کو دنیا میں پھیلانے کے سلسلے میں، اس میں کوئی شک نہیں کہ تاریخ میں بھی اور آج ہمارے معاشرے میں بھی طرح طرح کی نظریات ہیں، طرح طرح کے افکار و خیالات پائے جاتے ہیں۔ دین کی تفسیر اور تشریح کا مسئلہ ہو یا دین پہ عمل کرنے اور اس کی دعوت و تبلیغ کو عام کرنے کا مسئلہ ہو، ان دونوں کے باب میں آپ یہ دیکھیں گے کہ مسلمانوں کے درمیان بھی کئی ایک باتیں آپ کو متنازع نظر آئیں گی، مختلف نظر آئیں گی۔ ایسی صورت میں آج جب ہم فلاح انسانیت کے نام پہ بات کر رہے ہیں اور ہم ساری دنیا کو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ دیکھو اللہ تبارک و تعالیٰ کے دامن عفو میں جگہ ہے، جب تک دنیا میں باحیات ہو چلے آؤ، یہ دین تمہاری دنیا کو سنوار دے گا اسے اپنا لو، یہ دین تمہاری اپنی آخرت کو آباد کر دے گا اسے قبول کر لو۔ ساری انسانیت کو ہم یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم، یہ قرآن اس راستے کی طرف رہنمائی کرتا ہے جو راستہ سب سے زیادہ سیدھا ہے، اور یہ قرآن آپ کو اور ہم کو وہ راستہ دکھاتا ہے، پوری انسانیت کو وہ راستہ دکھاتا ہے جو راستہ اس دنیا میں زندگی جینے کا سب سے بہترین راستہ ہے، اور روز قیامت اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس نجات کا، کامیابی کا، سرخروئی کا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی جہنم سے بچنے کا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی جنت میں داخلے کا ایک اور اکیلا راستہ ہے، ان الدین عند اللہ الاسلام، کہ اللہ تعالیٰ کے پاس تو دین اسلام ہی ہے۔ ومن یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل منہ، جو آدمی اسلام کے علاوہ کوئی اور دین لے کر آئے گا اس سے قبول نہیں کیا جائے گا۔ یہ پیغام جب ساری انسانیت کو ہم اور آپ دینا چاہتے ہیں تو یہ بات واضح رہنی چاہیے
कि इस्लाम से मुराद वही इस्लाम है जो इस्लाम नबी अलैहिस्सलाम ने छोड़ा, जिस इस्लाम पे नबी अलैहिस्सलाम ने अपने सहाबा को छोड़ा, जो इस्लाम नबी और सहाबा के तरीके पर कियामत तक बाकी रहेगा, वही इस्लाम फलाह इंसानियत की जमानत है, वही इस्लाम अल्लाह तबारक व तआला का हकीकी दीन है, उसी इस्लाम की तबलीग होनी चाहिए, वही इस्लाम दुनिया के तमाम मसाइल का हकीकी हल पेश कर सकता है, वही इस्लाम इफरात व तफरीद से पाक एक मुआशरा कायम कर सकता है, वही मुआशरा हर हकदार को उसका हक दे, वही दीन वही इस्लाम इस मुआशरे में हर हकदार को उसका हक दिला सकता है। यही पैगाम हम और आप फलाह इंसानियत के उनवान से मुनाकिद होने वाली इस कॉन्फ्रेंस में मनहज सलफ के उनवान को जोड़कर आज आपके सामने रखना चाहते हैं। भाइयों, ये मसला अल्लाह का फजल करम है, मुझसे पहले आपके सामने अमीर मोहतरम ने बड़ी जानदार शानदार और उससे बड़ी बात खरी और सच्ची और सीधी बात आपके सामने रखी। हमारा मसला बहुत साफ और दो टोक है कि हम इस दुनिया के सामने अल्लाह तबारक व तआला का वो हकीकी पैगाम रखते हैं जिसे हम ये समझते हैं कि ये दुनिया की हमारे पास अमानत है और ये दुनिया तक बिला कम व कास पहुंचा देना हम अपना फरीजा समझते हैं। जो बात अमीर मोहतरम ने रखी उसी बात को जारी रखते हुए ये पैगाम आज को इस स्टेज से देना चाहते हैं कि अल्लाह के बंदो, दुनिया वालों को अल्लाह ताला का ये दीन पहुंचाना चाहते हो, इस इस्लाम की तबलीग करना चाहते हो, ये दीन अल्लाह तबारक व ताला के बंदों तक पहुंचाना चाहते हो, तो ख्याल रखो कि माल खरा होना चाहिए, खोटा नहीं होना चाहिए, माल एक नंबर का होना चाहिए, दो नंबर ही नहीं होना चाहिए, खालिस किताब और सुन्नत की तालीमात पर मबनी होना चाहिए, दीन की वो शक्ल, दीन की वो समझ, दीन की वो तफसीर, दीन की वो तशरीह जो नबी ने अपने सहाबा के सामने की, सहाबा ने ताबीईन को दी, ताबीईन ने तबे ताबीईन को दी, मुहद्दिसीन जिसके वारिस हुए और मुहद्दिसीन के जमाने के बाद 1400 साल तारीख में अल्लाह के फजलो करम से उलमाए हक जिसके तर्जमान बनकर खड़े रहे, और हमारे अपने दावे के साथ हम ये कहते हैं कि अल्लाह के फजलो करम के बाद बर्रे सगीर के अंदर जमात अल हदीस को हम उस दावत के तर्जमान के तौर पर मुतारफ करवाते हैं। हमारा ये पैगाम है कि दीन को सहाबा ताबीन तबे ताबीन सलफ सालिहीन की समझ के मुताबिक समझकर दुनिया को समझाओ, इसी से तुम्हें हकीकी मानों में तुम्हारी अपनी जिंदगी में कामयाबी मिलेगी और इसी से वाकई मानों में अल्लाह तबारक व ताला का पैगाम दुनिया तक पहुंच पाएगा। आज एक तरफ तो यह मसला है कि जो लोग दुनिया को इस्लाम की तरफ बुलाना चाहते हैं, इस्लाम का पैगाम इंसानियत तक पहुंचाना चाहते हैं, पहुंचाने के मामले में कोताही का शिकार हैं, गफलत का शिकार हैं, दूर हैं, हकायक से दूरी बनाए हुए हैं, उनको अपनी जिंदगी में अपनी दुनिया से आगे किसी चीज का मतलब नहीं। तो दूसरी तरफ मसला यह भी है कि जो लोग इस्लाम के तर्जुमान, इस्लाम के आलमबरदार, समाज में, सियासत में, मुख्तलिफ मैदानों में जो इस्लाम की तर्जमानी कर रहे हैं, वो इस्लाम की सही और सच्ची तर्जमानी करने में नाकाम नजर आते हैं। इस्लाम की वो सही शक्ल, फितरी शक्ल, सादा शक्ल, अच्छी शक्ल, मुअस्सिर शक्ल, और जिसके अंदर एक बेसाख्तगी है, जिसके अंदर अकलमंद से अकलमंद इंसान की अकल को भी अपील करने की सलाहियत है और एक भोले भाले इंसान को भी इस्लाम की वो सादगी जिसको मुतासिर कर सकती है, उस शक्ल से हटकर लोगों ने इस्लाम को मुअम्मा बना दिया, लोगों ने इख्तिलाफात की आमाजगा बना लिया, लोगों ने हर जदीद नजरिए के रंग में इस्लाम को रंगने की कोशिश में अपने आप को लगा लिया, और सूरत हाल यह है कि जिसे डॉक्टर हो के सबका इलाज करना था वो खुद मरीज बना बैठा है। दीन की समझ के मामले में खुद इनके अपनी समझ की इस्लाह की जरूरत नजर आती। इसीलिए भाइयों, आज के इस प्रोग्राम में जो पैगाम आप हजरात और ख्वातीन के सामने मैं देना चाहता हूं वो यही है कि याद रखो, इस्लाम वही है जो किताब और सुन्नत में है, और इस्लाम की सही तशरीह व तफसीर वही है जो सलफ सालिहीन सहाबा ताबीन तबे ताबीन ने अल्लाह के नबी से सीख कर, सहाबा से सीख कर, ताबीन से सीख कर बाद के दौर में पहुंचाया है, और यही हमारी और आपकी कामयाबी की जमानत है। भाइयों, ये बात याद रखो, इस दुनिया के अंदर इस्लाम के नाम लेवा जो लोग हैं, खुद उन लोगों के दरमियान जो इख्तिलाफ नजर आता है, जो आपको नजरियात के अंदर तफावत नजर आता है, कमी बेशी नजर आती है, उसके पीछे जो बुनियादी वजूहात हैं वो क्या हैं,
बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि मुसलमानों के इख्तिलाफात सियासी, मुसलमान आपस में मुख्तलिफ इसलिए हैं कि यहाँ कुर्सियों की लड़ाई है, हर किसी को अपनी एक जमात चाहिए, सरदारी चाहिए, फलां चाहिए। मैं इससे इनकार नहीं करूँगा कि यकीनन हर समाज की तरह मुस्लिम समाज के अंदर भी इस किस्म की दुनियादारी ने जगह बनाई है, ओहदे और मनसब के लिए लोग आपस में एक दूसरे से लड़ते हैं, इससे इनकार मैं नहीं करूँगा। लेकिन उससे बड़ी सच्चाई ये है अल्लाह के बंदो, अगर आप ये कहना चाहते हैं कि इस्लाम के अंदर आज जो मुसलमानों ने तफरकाबाजी पैदा करके रखी है, इस इख्तिलाफ की वजह सिर्फ दुनियादारी है या लोग सिर्फ दुनिया के लिए लड़ रहे हैं, वरना फिर इस्लाम तो पूरा एक है। जैसे बहुत सारे लोग नारा देते हैं, कहते हैं मुसलमानों का क्या है, इनकी इनका कलीमा एक है, इनका अल्लाह एक है, इनका रसूल एक है, इनकी किताब एक है, इनका किबला एक है, फिर मुसलमान इख्तिलाफ क्यों नजर कर इख्तिलाफ करते क्यों नजर आते। भाई इख्तिलाफ की वजह समझो, ये सिर्फ दुनियादारी नहीं, दुनियादारी की बुनियाद पे होने वाला इख्तिलाफ छोटा है, मामूली है, और उस इख्तिलाफ को भी खत्म करने के लिए इस बुनियादी हकीकत को समझना पड़ेगा कि मुसलमानों में जो इख्तिलाफ पाया जाता है उसके पीछे दुनियादारी से बड़ी बुनियादी वजह दीन की समझ के मामले में, दीन को समझकर दूसरों को समझाने के मामले में ऐसा बुनियादी इख्तिलाफ लोगों ने बनाया हुआ। हालांकि दीन वाज़े, हालांकि दीन की बुनियादें वाज़े, दीन को कैसे समझना चाहिए यह भी वाज़े, लेकिन लोगों ने उसे छोड़कर अपने अंदाज से दीन को समझना शुरू किया। इस लोगों की अपनी अपनी राह अपनाने वाली रविश ने इस्लाम के तई मुसलमानों के दरमियान तरह तरह के अफकार और नजरियात जन्म दिए, तरह तरह के फिरके वजूद में आए। आज ये बात याद रखो अल्लाह के बंदो, कोई अगर आपसे ये कहता है मुसलमानों में कोई बड़ा इख्तिलाफ नहीं, कोई आपसे अगर ये कहता है मुसलमानों में कोई दीन की बुनियाद पे इख्तिलाफ नहीं, आप यकीन कीजिए वो आदमी आपसे पूरा सच नहीं बोल रहा है, वो आधा सच बोल रहा है। पूरा सच ये है कि मुसलमानों ने उस शक्ल को अपनाया जिसका कुरान में अल्लाह ने तज़किरा किया कि इन्नल्लज़ीन फर्रक़ू दीनहुम वकानू शिया, जिन लोगों ने अपने दीन को बांटा और फिर उसके बाद गिरोहबंदी का शिकार हुए, लस्त मिनहुम फी शय, अल्लाह के नबी आपका उनसे कोई लेना देना नहीं है। भाइयों इन इख्तिलाफात के पीछे हमारी ये जो आवाम है, ये हमारे अपने भोले भाले मुसलमान हैं, अक्सर व बेशतर वो भी ये धोखा खा बैठते हैं, कहते हैं हम मुसलमान एक हैं फिर हमें आपस में लड़ने की जरूरत क्या है। भाइयों इंसाफ की बात ये, हमारी असल एक है, यकीनन हमारा माबूद बरहक एक अल्लाह ताला ही है, लेकिन उस एक माबूद को मानने के अंदाज लोगों ने अलग अलग बना के रखे हुए। यकीनन हम सब के रहनुमा व रहबर प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अकेले हैं, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन मसला यह है कि नबी अलैहिस्सलाम की पैरवी करने के नाम पर नबी अलैहिस्सलाम तक पहुँचने से पहले लोग स्टॉप ले लेते हैं, लोग रुक जाते हैं, ये मसला है। यकीनन कुरान मजीद एक वो किताब है जो सारे मुसलमानों की मुत्तफक अलैह मुजमा अलैह किताब है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस मुबारक यकीनन मुसलमानों के दीन की बुनियाद है। लेकिन मसला ये है कि कुरान की तफसीर के नाम पे, हदीस रसूल की तशरीह के नाम पे लोगों ने अपनी अपनी दुकानें अलग सजाई हुई हैं, अपनी अपनी फिक्र को लोगों ने अहमियत दी हुई है। बात कुरान से शुरू होती है लेकिन मखसूस फिक्र पे आके रुक जाती है, बात हदीस रसूल से शुरू होती है और मखसूस फिक्र पे आके रुक जाती है, ये असल उम्मत का मसला है। और इसीलिए आज ये पैगाम आपके सामने दिया जा रहा है कि भाइयों इन वाबस्तगियों से, इन हदबंदियों से या इन फिरकाबंदी की इन दायरों से अपने आप को ऊपर उठाओ, कुरान और सुन्नत को मजबूती से थामो। और कुरान और सुन्नत की जब बात की जाए ना तो कुरान और सुन्नत को उस माने में समझो जिस माने में सहाबा ने समझा, ताबीईन ने समझा, तबे ताबीईन ने समझा, इसी माने में कुरान को समझोगे, तुम्हारा कुरान को समझना कुरान को समझना होगा, वरना नाम कुरान का काम किसी और का होगा। इसी माने में अगर हदीस रसूल को समझकर अपनाओगे जैसे सहाबा ने समझा, यकीन मानो आपका समझना हदीस रसूल को समझना होगा। लेकिन अगर सहाबा की तफसीर तशरीह को छोड़ दिया, सहाबा ने दीन को जैसे समझाया उसे छोड़ दिया और अपने तरीके से अपनी अपनी तशरीहात करने लगे, आप यकीन करना लेबल तो नजर आएगा, लिबास तो नजर आएगा, ढांचा तो नजर आएगा इस्लाम का, लेकिन जो हकीकी रूह है
इस्लाम के जिस्म में आपने किसी और की रूह बसाली होगी, यही इस मसले की जड़ है। उम्मत की कमजोरी की वजह यह है, उम्मत में इख्तिलाफ की वजह यह है, और उम्मत के अंदर गुमराही के पाने जाने की वजह यह है। भाइयों, मनहज सलफ की जब हम बात करते हैं तो हमारा पैगाम यह होता है कि अल्लाह के बंदो, कुरान है ये अल्लाह ताला की किताब है, हदीस रसूल है ये प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहनुमाई है, कुरान और सुन्नत यही अल्लाह तबारक व ताला का दीन है। लेकिन गुमराही जो लोगों में आती है दो दर्जों में आती है, याद रखना। एक तरफ तो वो लोग हैं जो कुरान और सुन्नत को छोड़कर अपनी तरफ से किसी भी और जगह से रहनुमाई लेना चाहते हैं, दीन के मामले में किसी और जगह से रहनुमाई लेना, कुरान और सुन्नत की तरफ रुजू ना करके किसी और तरफ जाना, ये गुमराही है। कुछ लोग वो हैं जो कुरान तो लेना चाहते हैं लेकिन हदीस रसूल को लेना नहीं चाहते, वो कुरान को अपनाना चाहते हैं लेकिन हदीस रसूल को लेना नहीं चाहते, दीन के मामले में ये लोग भी गुमराह हैं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा में से मुतअद्दिद ने यह मसला समझाया। इमरान इब्ने हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हु एक मजलिस में बैठे हुए, मजलिस में बैठे हुए हदीस रसूल बयान कर रहे हैं। एक आदमी मजलिस से उठता है, कहता है दौना मिन हादा, ये कुरान, ये जो हदीस की बात है इसे छोड़ दो, वह हदीसुना बिमा फिल कुरान, हमें कुरान पढ़ाओ, कुरान सिखाओ, हदीस को रहने दो। आज भी बहुत सारे लोग यही कहते ना, वो कुरान अहम है कि हदीस रसूल अहम है, कुरान अहम है तो चलो पहले हम कुरान देख लेंगे, जब कुरान से फारिग हो लेंगे तब हदीस रसूल तक आएंगे। हजरत इमरान इब्ने हुसैन के सामने वही बात कही, इमरान इब्ने हुसैन रदी अल्लाह तआला ने दर्स रोक लिया, रोक कर उससे कहा ओ दोनों जरा मेरे नजदीक आओ, जरा तुमसे मैं बात करूं। कहा बताओ, तुम और तुम्हारे साथी अगर ये जिम्मेदारी दे दी जाए कि सिर्फ कुरान से नमाज साबित करो कि जोहर की नमाज 4 रकात है, मगरिब की नमाज 3 रकात है, क्या ये कुरान से तुम बता पाओगे? नहीं बता पाओगे। अच्छा ये बताओ, क्या तुम ये बता सकते हो कि तवाफ का जो कुरान में हुक्म है और ये तवाफ कितने चक्कर होने चाहिए और सफा मरवा के दरमियान सही करनी चाहिए, क्या इसकी तफसीलात कुरान से तुम बता सकते हो? तुम नहीं बता सकते। ये बताने के बाद इमरान इब्ने हुसैन ने एक बात कही, भाइयों जो लोग गुमराही का शिकार हैं उनकी गुमराही का एक तो ये कि या तो कुरान और सुन्नत दोनों को ना लेने की बात करें या कुरान तो ले ले लेकिन हदीस रसूल को ना लेने की बात करें। इमरान इब्ने हुसैन ऐसे लोगों को मुखातब करते हुए कहते हैं कि ए कौम, लोगो खुदू अन्ना खुदू अन्ना, लोगो हमसे ये हदीसें लो, पढ़ो, सुनो, समझो, रिवायत करो, बयान करो, लोगों में इल्म हदीस को आम करो, हदीस रसूल को फैलाओ। फइन्नकुम वल्लाही इल्ला तफ़अलू, कसम अल्लाह की अगर तुम लोगों ने ये काम नहीं किया ना लतज़िल्लुन, कुरान अपने पास रखकर भी तुम गुमराह हो जाओगे अगर हदीस रसूल अपने साथ लेके नहीं चलोगे। ये तो ये गुमराही, और दूसरी गुमराही ये है मेरे भाइयों कि बहुत सारे लोग कुरान लेते हैं, हदीस रसूल लेते हैं लेकिन कुरान की तफसीर और तशरीह अपनी करते हैं, अपने अंदाज से करते हैं, अपनी समझ से करते हैं। और आज के जमाने में तो बाज लोग इस फिक्र को आम करते हैं, कहते हैं कि देखो कुरान अबदी किताब, यानी हमेशा रहने वाली किताब। अलबत्ता कुरान की तफसीर हर जमाने में हर जमाने के हिसाब से नई तफसीर होनी चाहिए, हर जमाने में नई तफसीर होनी चाहिए, ये वो बात आम करते हैं। अल्लाह के बंदो ये मसला समझो आप, कुरान और सुन्नत जिसे कहते हैं ऐसा कोई मसला नहीं कि एक ऐसा कानून है जिस कानून की हर जमाने में नई तशरीह की जरूरत हो, नहीं, ये अल्लाह ताला की वो अबदी किताब है कि जिसकी तफसीर भी उतनी ही वाज़े अल्लाह ने रखी है जिस कदर ज्यादा अल्लाह ताला ने अपनी किताब को किताबे मुबीन बनाया है, तिबियान लिकुल शय बनाया है। अल्लाह के नबी को मुखातब करके अल्लाह ने कहा वअंज़लना इलैका ज़िक्र लितुबय्यिना लिन्नासि मा नुज़िला इलैहिम, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमने आप पर जिक्र को यानी किताब को उतारा ताकि आप इसे खोल कर बयान कर सकें। अब आप देखो अल्लाह के नबी ने खोल कर जो चीज बयान की सहाबा ने उसे समझा और सहाबा ने समझने के बाद अपने बाद वालों को समझाया। आप ये बात याद रखो, कुरान और हदीस जिसे कहते हैं ये ऐसा नहीं कि सिर्फ अल्फाज हैं जिसे नस्ल दर नस्ल मुंतकिल करना है और हर जमाने की नई नस्ल कुरान के इन अल्फाज से नए मानी कशीद करे, नए मानी ले, नया मफहूम निकाले, ये हमारा दीन नहीं कहता। कुरान के अल्फाज अल्फाज और मानी है, हदीस के अल्फाज अल्फाज और मानी है,
اور ان الفاظ سے اللہ کی مراد کیا ہے، قرآن کے الفاظ سے اللہ کی مراد اور منشا کیا ہے، حدیث رسول کے الفاظ سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مراد کیا ہے، یہ مراد اللہ کے نبی نے صحابہ کو سکھائی، صحابہ نے اپنے بعد تابعین کو سکھائی، اور یہ بات ہمارے سامنے واضح کر دی کہ نجات قرآن و سنت کو الفاظ اور معانی کے ساتھ اپنانے میں ہے، اور الفاظ کے ساتھ اس کے معانی نہ صرف عربی زبان کی بنیاد پہ سمجھے جائیں گے بلکہ اس سے زیادہ اہم یہ ہوگا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے قرآن کا جو معنی صحابہ کو بتایا، صحابہ نے نبی سے قرآن کا اور حدیث کا جو معنی خود سمجھ کر سمجھایا، اس معنی کو سمجھ کر دنیا میں عام کرنے کی کوشش کریں، یہی راہ نجات ہے، اور اگر یہ نہ ہوا تو پھر آدمی گمراہی کی طرف جاتا ہے۔ آپ دیکھو قرآن مجید کی دو آیتیں صرف آپ کے سامنے پڑھ کر میں اپنی بات سمیٹنے کی کوشش کرتا ہوں۔ دو آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے اس فہم سلف یا صحابہ کی سمجھ کی اہمیت کو کتنے آسان الفاظ میں سمجھا دیا۔ اللہ نے فرمایا فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اِهْتَدَوْا فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اِهْتَدَوْا۔ اللہ تعالیٰ نے ہدایت کو صرف ایمان پر موقوف نہیں رکھا بلکہ صحابہ جیسا ایمان لانے پہ اللہ تعالیٰ نے ہدایت کو موقوف رکھا۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو لوگ ایمان لانے کی بات کریں لیکن صحابہ کے طریقے کو نہ اپنائیں، فہم سلف کو نہ اپنائیں، سلف صالحین کے منہج کو نہ اپنائیں اور سلف صالحین کے طریقے سے روگردانی کریں، وہ سمجھتے ہوں گے کہ وہ ایمان پر ہیں لیکن اللہ نے کہا فقد اہتدوا، ہدایت کا راستہ ان کے ہاتھ سے چھوٹ جائے گا اگر بمثل ما آمنتم بھی صحابہ کے طریقے پہ چل کے ایمان نہیں لائے۔ ایک تو یہ نقصان ہوگا، فہم سلف کو چھوڑو گے گمراہی آئے گی۔ اسی لیے شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے ایک طویل لیکچر کے اندر یہ بنیادی مسئلہ اٹھایا ہے، وہ یہ کہتے ہیں تاریخ اسلام کے جتنے فرقے پیدا ہوئے، وہ کہتے ہیں میرا اپنا مشاہدہ، میرا اپنا جائزہ یہ ہے کہ جتنے فرقے تاریخ اسلام میں پیدا ہوئے ان کے گمراہ ہونے کی بنیادی وجہ یہی تھی کہ قرآن و حدیث تو انہوں نے لیا لیکن قرآن و حدیث کو صحابہ کی سمجھ کے مطابق نہیں لیا، اسی لیے وہ گمراہ ہوئے ہیں۔ یہی بات ہم پہلے نمبر پہ بتانا چاہتے ہیں کہ فہم سلف کو چھوڑو گے گمراہی آئے گی، ہدایت سے قدامن آپ کے ہاتھ سے چھوٹ جائے گا۔ اگلی بات اللہ تعالیٰ نے کہی وَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ، اگر آپ لوگ جیسے ایمان لائے، صحابہ جیسے ایمان لائے، ویسے اگر یہ لوگ ایمان نہ لائیں تو یہ لوگ اختلاف میں پڑ رہے ہیں، یہ لوگ اختلاف میں پڑ رہے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہوا آیت کے اس ٹکڑے نے یہ بھی سمجھایا فہم سلف کو چھوڑنا یہ اختلافات کی بنیاد ہے، فہم سلف کو چھوڑنا یہ فرقہ بندی کی بنیاد ہے، فہم سلف کو چھوڑنا یہ گروہ بندی اور اختلافات کی جڑ ہے، اور اس کے مقابلے میں فہم سلف کو اپنانا یہ اتحاد امت کی بنیاد ہے، یہ امت کے درمیان وحدت کی بنیاد ہے، امت کے درمیان اتحاد قائم کرنے کی بنیاد ہے۔ اسی لیے اللہ کے بندو یہ مسئلہ یاد رکھنا، کوئی بھی جماعت اپنی مخصوص فکر کی طرف بلاتی ہے تو یقیناً وہ اپنی فکر کی طرف بلا کر تفرقہ بازی کو ہوا دیتی ہے، لیکن اللہ کے فضل و کرم سے کتاب و سنت کے اسٹیج سے اگر سلف صالحین کے فہم کے مطابق دین کو سمجھنے کی دعوت دی جا رہی ہے، یہ دعوت حقیقت میں امت میں اتحاد کی سب سے صحیح اور مضبوط دعوت ہے، سب سے مضبوط اعلان ہے۔ وَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ، اس لیے کہ اللہ نے کہا منہج سلف سے روگردانی کرتے ہو وہاں اختلاف جنم لیتا ہے۔ بھائیو یہ دوسری بات اللہ کے تعالیٰ نے اس آیت کریمہ میں بیان فرمائی، اور تیسری بات جو اس آیت میں اللہ نے بیان فرمائی نا وہ بہت بڑی ہے، بہت خطرناک بات ہے۔ اللہ نے کہا فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، اللہ کے بندو سنو یہ بات، فہم سلف کے ماننے والوں یہ تمہارے لیے خوشخبری ہے، اور جو لوگ فہم سلف سے روگردانی کر کے اس سے دشمنی کرتے ہیں یہ تمہارے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے وعید اور دھمکی۔ اللہ نے کہا فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ، جو لوگ ایسا ایمان نہیں لاتے جیسے لانے کا اللہ نے حکم دیا، ایمان لانے والوں تم مطمئن ہو جاؤ کہ اللہ تمہاری طرف سے کافی ہو جائے گا، اور ایمان نہ لانے والوں تم سمجھ جاؤ اللہ یہ ابھی سے کہہ رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہیں دیکھ لے گا، اللہ تعالیٰ تمہارے معاملات کو دیکھ لے گا۔ فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ، اللہ تعالیٰ کافی ہے، وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، اور وہ سننے والا جاننے والا ہے۔ بھائیو آج کے دور میں ایک بات آپ کے سامنے اور رکھ دوں، لوگ
दुनिया के हर मैदान में कुछ नया करके दिखाना चाहते हैं, और दुनिया कैसे यह समझती है कि तरक्की इसी में है कि कदीम को छोड़कर जदीद की तरफ दौड़ा जाए, कदीम को छोड़कर कुछ नया किया जाए। और ये नए की जो जुस्तजू, नए की जो का जो लालच या नए की जो लत लगी है ना, कुछ लोगों को ये दुनिया के साथ साथ दीन में भी लग जाती है। हर दिन उनको कुछ नया चाहिए, हर मुद्दत के बाद कुछ नया चाहिए। याद रखो अल्लाह के बंदो, याद रखो अल्लाह के बंदो, दीन उतना ही ज्यादा सही होता है जिस कदर ज्यादा वह पुराना और असली होता है। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद कहा करते थे, अलैकुम बिल अम्रिल अतीक, तुम उसी कदीम और पुराने मामले को हाथ में लेके चलो, वही दीन तुम्हारा अपना दीन है। अलैकुम बिल अम्रिल अतीक, वो जो कदीम मामला जिस पे अल्लाह के नबी ने अपने सहाबा को छोड़ा, इसी को लेके चलो। और इसको छोड़कर तुम समझते हो कि कुछ नया तीर मार लोगे, कोई नई चीज ले आओगे, नया करके तुम अकलमंद नहीं बन जाओगे, तुम बेवकूफ कहलाओगे। अल्लाह ने फरमाया, वइदा कील लहुम आमिनू कमा आमन अन्नास, जब उनसे कहा जाता है ईमान लाओ जैसे लोग ईमान लाए, सहाबा जैसे ईमान लाए, तो कहते हैं कालू अनुमिनू कमा आमन सुफहा, क्या हम वैसे ईमान लाए जैसे बेवकूफ ईमान ला रहे हैं। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, जिद्दत के मारे ये ज़हन, जदीद की तलाश में पड़े रहने वाली ये फिक्र, ये जो जदीदियत की फिक्र समाज के अंदर आई है, याद रखना अल्लाह के बंदो, दीन के मामले में नई बात बिदअत है। और जो नई की तलाश में पड़ता है वो अपने आप को बड़ा ज़हीन, बड़ा फतीन, बड़ा समझदार और बड़ा अकलमंद समझता होगा, और अपनी अकलमंदी के इस इल्ज़ाम में वो जो पुरानी बात है दीन की, वही बुनियादी सादा तशरीह है, उसे वो भोलापन, सादापन या बेवकूफी कहता होगा। अल्लाह ने फरमाया, अला इन्नहुम हुमुस सुफहा, ऐसा कहने और करने वाले ही असल में बेवकूफ हैं। वलाकिन्नहुम ला यालमून, लेकिन मसला ये है कि ये जानते नहीं, ये जानते नहीं, जहले मुरक्कब का शिकार हैं, करते बेवकूफी हैं, लेकिन समझते ये हैं कि हम दुनिया के बड़े अकलमंद हैं। हाजीने गिरामी, बात ज्यादा लंबी नहीं हो सकती, वक्त कम है, प्रोग्राम में और कई मुकर्ररीन बाकी। आज जो बुनियादी पैगाम मुझे आपके सामने देना था वो यही था कि फलाह इंसानियत के नाम पे मुनाकिद की गई इस कॉन्फ्रेंस में मनहज सलफ की इस अहमियत को सामने रखें कि इस पूरी इंसानियत, मुसलमान हो के गैर मुस्लिम, वो किसी भी धर्म, किसी भी मजहब के मानने वाले हो, यह हमारी दावत है, हमारा पैगाम है कि तुम्हारी दुनिया और आखिरत दोनों जगह की कामयाबी और कामरानी अल्लाह ताला ने दीन इस्लाम के अंदर रखी है। बखुशी अपनाते हो अपनाओ, नहीं अपनाते हो ला इकराह फिद्दीन, जबरदस्ती तुम पे कोई मुसल्लत नहीं होगा, इस्लाम जबरदस्ती करने का कायल नहीं है। लेकिन जो लोग अपनाना चाहते हैं वो लोग भी, और जो लोग लोगों के अंदर इस दीन की तबलीग करना चाहते हैं वो लोग भी, ये याद रखें कि दीन की असल शक्ल वही है जो किताब और सुन्नत में है, और किताब और सुन्नत की तफसीर और तशरीह वही है, सही है, जो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा को सिखाई और सहाबा ने ताबीन को सिखाई। नई चीज नई लगेगी, ज्यादा चमकदार लगेगी, लेकिन वो जितना चमकेगी उतनी ही ज्यादा वो खाम माल शुमार की जाएगी। असल दीन वही है जो किताबुल्लाह, सुन्नत रसूलुल्लाह में हो, और जो सहाबा किराम ने उसकी तफसीर और तशरीह में कहा हो। इब्ने कय्यिम रहमतुल्लाह अलैह ने कहा, अल इल्म قال الله قال رسوله قال الصحابة هم أولو العرفان ما العلم نصبك للخلاف سفاهة بين الرسول وبين رأي فلان وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين।